जब आदमी विमान में चढ़ा तो एयर होस्टेस ने उसे रोक लिया। जैसे ही उसे पता चला कि वह फर्स्ट क्लास में यात्रा कर रहा है, वो गर्व से मुस्कुराया और यात्रियों के सामने शेखी बघारते हुए अंदर चला गया। फर्स्ट क्लास में एक बूढ़े आदमी को देखकर उसने एक बार फिर अपनी फर्स्ट क्लास की टिकट दिखाकर अपनी शेखी बघारी। बूढ़े आदमी ने पहले तो ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब उसने कैमरा निकालकर उसकी तस्वीरें खींचनी शुरू की तो बूढ़ा आदमी चिढ़ गया और उसने एयर होस्टेस से अपनी सीट बदलने की मांग कर दी। इस दौरान पास बैठे एक बच्चे को उल्टी होने लगी। आदमी ने ये देखा और अपने पास के कैंडी निकालकर बच्चे का ध्यान बटाने की कोशिश करने लगा। उसने पहले कैंडी के बैग को हवा से भरकर एक नाटकीय अंदाज में फोड़ने की कोशिश की, लेकिन बैग बहुत मजबूत था और नहीं फटा। तभी बच्चे ने उस बैग में उल्टी कर दी। आदमी ने जब देखा तो बैग को उठा लिया और उसे फिर से हवा से भरकर बूढ़े आदमी के ऊपर फोड़ दिया। आदमी तुरंत चौंक गया और उसकी हंसी रुक गई।